नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दो आपके डाउट हैं। वैसे इससे पहले मैं आपका डाउट क्लियर कर चुका हूं, लेकिन अब जो डेट्स हैं वो डेट्स कंफर्म हो गई हैं। तो कौन कौन सी डेट आपकी कंफर्म हुई है? आपकी टाइपिंग टेस्ट की भी डेट कंफर्म हो गई है और आपके जो रिटन एग्जाम है इसकी डेट भी आपकी कंफर्म हो चुकी है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा कि आपकी टाइपिंग टेस्ट एंड आपका जो रिटन एग्जाम है ये कब होगा। तो यदि आप चैनल पर नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अपने इस चैनल पर मैं आपको बीएसएफ से रिलेटेड जो भी अपडेट्स होते हैं और बीएसएफ के लिए जो आपकी कंप्यूटर की क्लास है, क्लरिकल एप्टीट्यूड है, हिंदी की क्लास है, वो कंटिन्यू मेरे इस चैनल पर आपको दी जा रही है। तो आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को भी सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, मैं आपके लिए ऐसी वीडियो बनाता रहूँ। यदि आपने बीएसएफ हेड कांस्टेबल का जो मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट अभी तक नहीं दिया, तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप जाके वहाँ से वो मॉक टेस्ट दे सकते हैं। और अभी तक यदि आपने बीएसएफ हेड कांस्टेबल के लिए या एएसआई के लिए पीडीएफ डाउनलोड नहीं करी, सब्जेक्ट वाइज भी ये है और ऑल सब्जेक्ट की कंबाइंड भी पीडीएफ है, यदि आपने वो अभी तक डाउनलोड नहीं करी तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूँगा, आप जाके वहाँ से वो पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं दोस्तों कि आपका जो टाइपिंग टेस्ट है और जो आपका रिटन टेस्ट है ये कब होगा। तो जो आपकी टाइपिंग टेस्ट की जो डेट है 6 फरवरी, 6 फरवरी आपने सुना होगा कि आपकी टाइपिंग जो होनी है वो 6 फरवरी को होनी है। तो जो 6 फरवरी को आपकी टाइपिंग होनी है ये आपकी डेट कंफर्म है, यानी 6 फरवरी को आपकी टाइपिंग होगी। लेकिन किसकी टाइपिंग होगी? टाइपिंग उन लोगों की होगी जो कि डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स थे। जैसा कि आपको पता ही होगा कि जो डिपार्टमेंटल जो कैंडिडेट्स थे उनका पहले रिटर्न हो चुका है, उनका रिटर्न हो चुका है, फिजिकल भी उनका हो चुका है और उनकी अब टाइपिंग टेस्ट 6 फरवरी से स्टार्ट होगी। और जो आपके जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स से अलग कैंडिडेट्स यानी जिसे बोलते हैं ओपन मार्केट के कैंडिडेट्स, जैसे कि आप लोग हैं, तो जो आपका है फिजिकल वो आपकी 28 जनवरी तक आपका फिजिकल होगा। और आपका जो रिटन टेस्ट है, रिटन टेस्ट की डेट एकदम कंफर्म हो गई है, आपकी 12 मार्च को ही रिटन टेस्ट आपका होगा। तो आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है प्रिपरेशन करने के लिए। तो आपको क्या करना है कि आप जिस भी बुक से तैयारी करते हैं, ठीक है, मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ, आप वो भी ले सकते हैं, उससे आप बेटर यानी बेस्ट प्रिपरेशन कर सकते हैं और एग्ज़ाम को अच्छे से आप निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो में मुझे केवल आपको यही बताना था कि आपकी टाइपिंग की टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट की जो डेट 6 फरवरी बताई जा रही है वो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स की, वो आपकी डेट नहीं है। दूसरी चीज़, जो आपका रिटन एग्ज़ाम है, रिटन एग्ज़ाम की जो डेट है वो आपकी डिक्लेयर हो जाएगी, यानी हो चुकी है। लगभग 99% श्योर है कि आपकी का जो रिटन है वो आपका 12 मार्च को होगा। ठीक है, तो आपको अच्छे से प्रिपरेशन कर देनी है। तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने का यही मकसद था, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स के कमेंट आ रहे थे कि एग्ज़ाम कब होगा, रिटन एग्ज़ाम कब होगा, इसका टाइपिंग टेस्ट कब होगी। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई। तो वीडियो आपको कैसे लगे, वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। तो दोस्तों, इस वीडियो को यहीं तक रखता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।